हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे दोस्तों। आज दोस्तों हम इस सबवूफर की साउंड टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि इसमें कितना पंच देता है, कितना ये वाइब्रेट करता है। आज हम इसमें देखेंगे साउंड। हमारे साथ वीडियो में बने रहिए दोस्तों। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस साउंड 12 इंच का 200 वोल्ट है, इसको हम देखेंगे। दोस्तों हम इस 12 इंच का सबवूफर है, बेस प्रो कंपनी से है। इसको चलाकर देखते हैं कि इसमें किस तरह की आवाज़ आती है, कितनी ये पंच देता है और कितनी ये पेपर को वाइब्रेट करता है। तो चलो हमारे साथ शुरू हो जाओ दोस्तों। दोस्तों आप सबको सुनाई देता होगा। देखिए दोस्तों, देखिए अंदर से देखिए। देखिए दोस्तों, इसमें खास वजन नहीं। देखिए ये बहुत ही, इसमें इतना भार नहीं है दोस्तों। ये इतना मैग्नेट में भार नहीं है, लेकिन चलता है। दोस्तों देखिए हम चलाते हैं, इसको टेस्ट करते हैं। दोस्तों देखिए, आप वीडियो में बने रहिए, हम दिखाते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, हम इसको चलाते हैं। थोड़ी देर रुकिए। पकड़ माइक में पकड़ दे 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 उन्हें लगा जो नहीं ये पछे माइक का लेवानो है पाछो माइक का पाछो लेवानो है। चालू कर। देखिए दोस्तों, मैं एम्पलीफायर चालू करता हूँ। ये दोस्तों साउंड किन का एम्पलीफायर है। साउंड किन नेचुरल 2.1 स्टीरियो 300 वोल्टेज देता है आउटपुट। इसमें हम ये चलाएंगे, देखते हैं चलता है कि नहीं। दोस्तों इसको हम चलाएंगे और देखिए चलता है कि नहीं। देखिए देखिए, ये साउंड किन का एम्पलीफायर चला रहा है दोस्तों। ये 12 इंच का सबवूफर है, 200 वोल्टेज आरएमएस पावर है। देखिए आपने देखा ही होगा किस तरह ये वाइब्रेट करता है। देखिए ये देखिए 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 दोस्तों, आपको दिखाता हूँ। देखिए
देखिए पंच भी अच्छा दे रहा है और बेस भी ठीक ठाक निकल रहा है दोस्तों। ये मैंने अमेजोन से मंगवाया था दोस्तों। बस इतना ही दोस्तों, आज हम इतना टेस्ट किए। आप लोगों को पसंद आया हो तो चैनल वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। बस दोस्तों, आप सभी का धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद।